भले मेरा गेम प्ले उतना अच्छा ना हो मेरे भाई, क्योंकि मेरे पास उतना बड़ा सेटअप नहीं है ना गेम प्ले करने का, पर एक उम्मीद है कि मैं एक बड़ा यूट्यूबर तो बनूंगा। अगर आप दिल से सपोर्ट कर सकते हो तो एक लाइक और सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपका एक सपोर्ट मेरा सपना को सच कर सकता है मेरे भाई।